ये पॉप साउंड्स बिल्कुल नॉर्मल, लेकिन अगर इन साउंड्स के साथ पेन का होना या चलते चलते घुटना स्टक हो जाना, दिस इज एब्सोल्युटली नॉट नॉर्मल। इट इंडिकेट्स मसल वीकनेस और ऑस्टियोआर्थराइटिस। तो ये है रिसर्च से प्रूवन 3 एक्सरसाइजेस। फर्स्ट, टॉवल रोल को नी के नीचे रखो और घुटने से इसको नीचे दबाओ और 10 सेकंड्स के लिए होल्ड करो। रिपीट दिस फॉर 20 टाइम्स। सेकंड, अगेन टॉवल रोल को नी के नीचे रखो और इस तरह पांव को ऊपर लेके जाओ एंड होल्ड दिस पोजीशन फॉर 10 सेकंड्स एंड रिपीट इट फॉर 15 टाइम्स। एंड नाउ द लास्ट वन, वॉल के साथ लगो और नीचे बैठो। इस पोजीशन को 5 सेकंड्स के लिए होल्ड करो एंड रिपीट फॉर 10 टाइम्स। कंसिस्टेंट रहना है, सुबह शाम रिपीट करना है। 2 वीक्स में रिजल्ट्स आपके सामने होंगे। प्लस डाइट में कैल्शियम एंड विटामिन डी लेना इज कंपल्सरी।